ओके स्टूडेंट, सो नाउ वी विल डिस्कस अबाउट अवर सेकेंड टाइप ऑफ एनर्जी, दैट इज ऑफ अ बायोमास एनर्जी. सो वट इज़ अ बायोमास? सो बायोमास इट इज़ द ऑर्गेनिक मैटर विच इज़ यूज एज ए फ्यूल टू प्रोड्यूस द एनर्जी. ओके, सो इट इंक्लूड्स द वुड, एग्रीकल्चरल वेस्ट एंड द कायो डंग. सो द बायोमास कंटेन द केमिकल एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ कार्बन कंपाउंड एंड इट इज़ द ओल्डेस्ट सोर्स ऑफ द हीट एनर्जी विच इज स्टिल वाइडली यूज एज ए फ्यूल फॉर द डोमेस्टिक पर्पजेज ऑल्सो. ओके, सो द बायोमास इज अ रीन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी बिकॉज इट इज ऑब्टेन फ्रॉम द प्लांट एंड एनिमल वेस्ट, सो विच कैन बी प्रोड्यूस्ड अगेन एंड अगेन. ओके, सो हियर वी हैव वन मोर पॉइंट, वुड एज ए बायोमास एंड कोल एज अ बायोमास. सो फर्स्ट वी हैव वुड एज ए बायोमास. हाउ वुड इज यूज एज ए, बिकॉज वैन वी बर्न द वुड it produce heat and wood has been used as a fuel for a long time, so it is a renewable source of energy. It is obtained by cutting the trees, so if we can ensure that enough trees are planted in place of cutting down the trees. Okay, so the traditional use of this wood as a fuel has a many disadvantages. For example, it produces lots of amount of smoke, its calorific value is very low, so this means that wood produce less heat per unit mass on burning. Okay, so the wood can be converted into another form to produce the better fuel. So the another form of fuel, that is a charcoal. Okay, so charcoal is a mainly a carbon component. It is used as a fuel for the domestic purposes, so it is better fuel as compared to the wood in the following reason. First point, it has a high calorific value as compared to wood. Second, it doesn't produce any smoke or burning any other waste material. It is a compact fuel which is easy to handle and convenient to use. Okay, so due to these all advantages, coal is mainly used as compared to the wood. Okay, so next we have the case of the cow dung and the biogas, means how cow dung is used as biomass and how biogas produced from this biomass. Okay, so mainly cow dung, it is an important element like the nitrogen, phosphorus. So cow dung produce a lot amount of the smoke. Cow dung do not burn completely. Cow have a calorific value. So due to all these disadvantages, cow dung is changed into another form or a biogas to become it a better fuel. Okay. So what is the another component of the cow dung? That is a biogas. So biogas is a mixture of the methane, carbon dioxide, hydrogen and hydrogen sulfide. Okay, but the major component of biogas, that is a methane. Okay, so which is a good fuel, because it contains 75% of methane gas, which make it a more excellent fuel. And biogas is produced by the degradation of the animal waste like the cow dung in the presence of the water. Okay, so the degradation is carried out by the microorganism like the anaerobic complex material like carbohydrate, protein, and these bacteria degrade this compound to form the methane gas. So how this gas is to be produced? So methane gas is also known as a gobar gas. Okay, so how in the villages you have some of the students have seen this biogas plant. So this is the construction of this biogas plant. Okay, so here you will see here we have a well shaped underground tank. Okay, so that is a tank, that is called dome shaped tank also. It is made from the bricks. Okay, so that it is also known as a digester tank. So there is a it acts as a gas holder and storage tank. There is a gas outlet as at the top of the dome. This is the outlet of the gas from the top. From this side there is a slurry or cow dung or waste material is to be added. Now this material reaches to the dome shaped tank. Here it is degraded by the microorganism. And the remaining unwanted or the unwaste material, that it goes to the another point, that is called as a spent slurry. Here the manure is to be formed, means जो कुछ amount biogas का producer के ऊपर चला जाएगा और जो waste material बच जाएगा उसको हम use करते हैं as a manure के लिए. Manure use करते हैं crops को, soil crops के लिए, जहाँ पे soil की fertility को increase किया जाता है. Okay, so ये होगी हमारी construction of this biogas plant. Okay.
So in this whole construction, some points should be noted. For example, the human excreta can also be added along with the cow dung in the biogas plant. Agricultural waste like the vegetable waste, poultry waste, paper scraps can also be used for producing the biogas. In some of the cities of our countries, we have a sewage gas plant also. So the biogas can also be obtained by the action of this bacteria on the domestic sewage in the absence of the air. Okay, so the biogas obtained from the degradation of the domestic sewage, that is called as the sewage gas. Okay, next are the important uses of biogas plant. मतलब इस गैस को हम यूज कहाँ पे कर रहे हैं. सो फर्स्ट है, इट इज यूज फॉर द कुकिंग फूड. ओके, बिकॉज इट इज़ ए स्मोकलेस, इट हैज़ हाई कैलोरीफिक वैल्यू, इट बर्न कम्प्लीटली, देर इज़ ए नो स्टोरेज प्रॉब्लम फॉर बायोगैस प्लांट, इट इज़ चीपर फॉर मोस्ट ऑफ द अदर फ्यूल्स. सबसे चीपेस्ट फ्यूल है ये, है ना. नेक्स्ट, इट इज़ यूज फॉर लाइटिंग पर्पजेज ऑल्सो, इट इज़ यूज एज ए फ्यूल टू रन द इंजन ऑल्सो, इट इज़ यूज फॉर जनरेटिंग द इलेक्ट्रिसिटी ऑल्सो. Okay, so all these are the uses of the biogas. Because of this cheapest, this is the main source of the energy in the rural areas also. Okay, and it is also a renewable resource of the energy also. So next we have energy from the sea. So sea also give us energy which is used to generate the electricity also. So three types of the energy we obtain from the seas. First is tidal energy, wave energy and ocean thermal energy. Okay, so first of all we have tidal energy. So what is the tidal energy? So the rise of the sea water due to the gravitational pull of the moon is called as the high tide. जैसे देखो water के अंदर seas के अंदर tides आती है ना, बिल्कुल up type, इस type से waves produce होती हैं like this. ठीक है, so upper वाली इसको बोलते हैं हम high tides और lower वाली को बोलते हैं जो gravitation के साथ attach होती है उसको हम lower tides बोलते हैं. ठीक है, so the tidal waves in the sea build up, rise and falls twice a day. ओके, एक दिन में दो बार वो राइज करती हैं, दो बार वो नीचे जाती हैं. ठीक है, सो द अनॉर्मस मूवमेंट ऑफ द वाटर बिटवीन द हाई टाइड एंड लो टाइड दैट प्रोड्यूस ए वेरी लार्ज अमाउंट ऑफ द एनर्जी इन द कोस्टल एरियाज ऑफ द वर्ल्ड. ओके, सो द एनर्जी दैट कैन बी हार्नेस्ड बाय कंस्ट्रक्टिंग द टाइडल बैरेज, इट इज कॉल्ड एज द टाइडल एनर्जी. क्लियर, सो वट विल हैपन, सो ड्यूरिंग हाई टाइड वेन द लेवल ऑफ वाटर इन द सी इज हाई. ओके, ड्यूरिंग हाई टाइड, this is a high tide. Okay, the sea water flows into the reservoir of the barrage and turns the turbine. It will enter into the barrage, its turbine is connected, so turbine start moving. Okay, so turbine further generate to connected to generator that will produce the electricity. And during low tide, when the level of sea water is low, the sea water stored in the barrage reservoir is allowed to flow out in the sea. कि जब high tide होती है तब तो water automatically उसके अंदर flow कर जाता है, लेकिन जब low tide होती है तो उसके अंदर जो water store होता है तो वो stored water उसके अंदर barrage के अंदर चला जाता है और turbine को rotate करता है. turbine आगे generator के साथ connect होती है और generator आगे electricity produce करने के लिए use किया जाता है. ओके, सो द टाइडल एनर्जी इज नॉट लाइकली टू बी पोटेंशियल सोर्स ऑफ द एनर्जी इन द फ्यूचर बिकॉज ऑफ द फॉलोइंग रीजन. बट हम इस एनर्जी को अपने फ्यूचर यूज के लिए यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसमें कुछ पॉइंट्स हैं. कौन कौन से रीजन है देखो, सो देर आर वेरी फ्यू साइट्स अराउंड द वर्ल्ड विच आर सुटेबल फॉर बिल्डिंग टाइडल बैरेज. क्योंकि बहुत ज़्यादा कम जगह है जहाँ पर हम ये टाइडल बैरेजेस को बना सकते हैं. ओके, और सेकेंड पॉइंट है जो हमारा, द राइज एंड फॉल ऑफ द टाइडल्स हाई एंड लो टाइड इज़ नॉट एनफ टू जनरेट इलेक्ट्रिसिटी. कि हाई और लो टाइड से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट तो हो रही है लेकिन इतनी सफिशेंट अमाउंट में नहीं हो रही कि हम फर्दर उसको दूसरी चीज़ों के लिए यूज़ कर सकें. ठीक है, सो ये होती है हमारी टाइडल एनर्जी जो हमें टाइड से मिलती है, लेकिन बहुत कम अमाउंट हम इसका जनरेट कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी के लिए. ठीक है, सेकेंड है हमारे पास वेव एनर्जी. सो वेव एनर्जी क्या होती है, जैसे सीज के अंदर वेव्स आती हैं, जैसे हम पानी के अंदर कोई चीज़ थ्रो करें, स्टोन थ्रो करें, तो उसे पानी के अंदर वेव्स बननी स्टार्ट हो जाती है ना, तो वो वेव्स से जो सी के अंदर जनरेट होगी इलेक्ट्रिसिटी उसको हम बोलेंगे वेव एनर्जी. ओके, सो ड्यू टू द ब्लोइंग ऑफ द विंड ऑन द सर्फेस ऑफ द सी, वेरी फास्ट सी वेव्स मूव ऑन इट्स सर्फेस एंड ड्यू टू द हायर स्पीड सी वेव्स से हैव ए लॉट ऑफ काइनेटिक एनर्जी इन दैम. द एनर्जी ऑफ मूविंग सी वेव्स कैन बी यूज टू जनरेट द इलेक्ट्रिसिटी ऑल्सो एंड a wide variety of devices have been developed to trap the sea wave energy to turn turbine and drive generator for the production of the electricity. So one idea is to set up floating generator in the sea. सी के ऊपर फ्लोटिंग जनरेटर सेटअप करना.
ठीक है. सेकेंड है, अनदर आइडिया इज टू लेट द सी वेव्स मूव अप एंड डाउन इन साइड द लार्ज ट्यूब. एज द वेव्स मूव्स अप द एयर इन द ट्यूब इज कंप्रेस्ड. दिस कंप्रेस्ड एयर कैन देन बी यूज टू टर्न द टर्बाइन ऑफ टू जनरेट द इलेक्ट्रिसिटी. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट द वेव एनर्जी ऑल्सो. सो थर्ड वन इज अ ओशन थर्मल एनर्जी, मीन्स एनर्जी प्रोड्यूस्ड इन द ओशन दैट इज कॉल्ड एज अ ओशन थर्मल एनर्जी. सो हाउ दिस एनर्जी इज टू बी जनरेटेड. ओके, सो द वाटर एट द सर्फेस ऑफ द ओशन दे गेट हीटेड बाय द हीट ऑफ द सन. ओके, एंड दे अटेन ए वेरी हाई टेम्परेचर देन द कोल्डर वाटर एट द डीपर, क्योंकि इसको ऊपर से हीट मिल रही है तो उसका जो ऊपर वाला वाटर सर्फेस होगा वो ज़्यादा हॉट होगा एज कम्पेयर टू उसका लोअर सर्फेस के. ओके, सो देर इज ऑलवेज ए टेम्परेचर डिफरेंस बिटवीन इट्स लोअर सर्फेस एंड द हायर सर्फेस. ओके, सो द एनर्जी अवेलेबल ड्यू टू द डिफरेंस इन द टेम्परेचर ऑफ द वाटर एट द सर्फेस ऑफ द ओशियन एंड एट द डीपर लेवल दैट इज कॉल्ड एज अ ओशन थर्मल एनर्जी. तो जो एनर्जी जनरेट होगी उसके लोअर टेम्परेचर से हायर टेम्परेचर के इन बिटवीन, उसको हम क्या बोलते हैं, ओशन थर्मल एनर्जी. ओके, सो द डिवाइस यूज टू हार्नेस दिस ओशन थर्मल एनर्जी कन्वर्जन पावर प्लांट, उसको हम क्या बोलते हैं, ओशन थर्मल एनर्जी कन्वर्जन पावर प्लांट. सो द टेम्परेचर डिफरेंस ऑफ द 20 डिग्री बिटवीन द सर्फेस वाटर ऑफ ओशन एंड डीपर वाटर इज नीडेड फॉर ऑपरेटिंग दिस पावर प्लांट. मतलब उनके बीच में 20 डिग्री का डिफरेंस होना चाहिए तभी ये वाली एनर्जी जो हमारी प्रोड्यूस हो सकेगी. ठीक है, सो इन वन टाइप ऑफ दिस प्लांट द वार्म सर्फेस वाटर ऑफ द ओशन इज यूज टू बॉयल द लिक्विड लाइक द अमोनिया और द क्लोरोफ्लोरोकार्बन एंड द हाई प्रेशर ऑफ द वेपर ऑफ द लिक्विड आर देन यूज टू टर्न द टर्बाइन ऑफ द जनरेटर एंड इट विल प्रोड्यूस द इलेक्ट्रिसिटी. ओके, सो द ग्रेट एडवांटेज ऑफ दिस ओशन थर्मल एनर्जी इज दैट इट कैन बी यूज कॉन्टिन्यूसली 24 hour days थ्रू आउट द ईयर. ओके, अनदर एडवांटेज इट इज ए रीन्यूएबल सोर्स ऑफ द एनर्जी ऑल्सो, इट डजेंट कॉज एनी पॉल्यूशन ऑल्सो. ओके, सो द वेव एनर्जी एंड ओशन थर्मल एनर्जी दीज आर द टू फॉर्म्स इन विच सोलर एनर्जी मैनिफेस्ट इट सेल्फ इन ए ओशन एंड सी. इन दोनों के अंदर भी जो सोलर एनर्जी का जो मेन फंक्शन है इसके अंदर वो प्ले कर रहा है. ओके, सो ये हमने थ्री टाइप्स की एनर्जी की जो हमें किससे मिलती है, सी से. ओके, सो दीज ऑल दी आर दी एनर्जी जनरेटेड फ्रॉम द सीज. ओके, नेक्स्ट वी हैव वन मोर टाइप ऑफ एनर्जी दैट इज अ जियोथर्मल एनर्जी. ओके, सो जियोथर्मल एनर्जी, जियो मीन्स अर्थ, थर्मल मीन्स हीट, मतलब जो हीट जनरेट हो रही है अर्थ से उससे भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो सकती है. ठीक है, सो इट इज़ ए दैट हीट एनर्जी फ्रॉम द हॉट रॉक्स प्रेजेंट इनसाइड द अर्थ. ओके, सो इट इज़ एनर्जी, इट इज़ वन ऑफ द फ्यू सोर्सेज ऑफ एनर्जी दैट डू नॉट कम डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फ्रॉम द सोलर एनर्जी. लेकिन यहाँ पे भी कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हमारी सोलर एनर्जी हेल्प कर रही है जियोथर्मल एनर्जी को बनाने के लिए. ठीक है, सो एट सम प्लेसेज इन द वर्ल्ड द रॉक्स एट सम डेप्थ बिलो द सर्फेस ऑफ द अर्थ आर वेरी वेरी हॉट. सो दिस हीट कम्स फ्रॉम द फ्यूजन ऑफ द मटीरियल विच आर नेचुरली प्रेजेंट इन दिस रॉक्स एंड द प्लेसेज वेर वेरी हॉट रॉक्स आर टू बी प्रेजेंट दैट आर कॉल्ड एज अ हॉट स्पॉट्स. जहाँ अर्थ के अंदर बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर प्रोड्यूस होता है उस एरिया को हम क्या बोल देते हैं, हॉट स्पॉट्स. ओके, सो दिस हॉट रॉक्स प्रेजेंट अंडर द अर्थ दे हीट द अंडरग्राउंड वाटर एंड टर्न इट इनटू स्टीम. तो जो अर्थ के अंदर वाटर प्रेजेंट होगा तो ज़्यादा हीट की वजह से, हॉट रॉक्स की वजह से वो वाटर को हीट कर देंगे और वो वाटर किस में कन्वर्ट हो जाएगा, हमारा स्टीम के अंदर. ठीक है, फिर उसको हम पाइपलाइंस के थ्रू कनेक्ट कर देंगे हमारे स्टीम टर्बाइन के थ्रू, टर्बाइन आगे जनरेटर के थ्रू. ठीक है, सो सम टाइम टू होल्स आर ड्रिल्ड इन टू द अर्थ इन द रीजन ऑफ द हॉट रॉक्स एंड टू पाइप्स आर टू बी पुट इन दैम. सो कोल्ड वाटर इज पम्प्ड इन टू थ्रू वन ऑफ द पाइप. क्या करते हैं, दो पाइप्स लगा देते हैं, एक पाइप में से कोल्ड वाटर नीचे जा रहा है, नीचे जाके वो गर्म हो रहा है, गर्म होके स्टीम बन के दूसरी पाइप के थ्रू वो ऊपर आ रहा है. सो ऊपर जो हॉट वाटर स्टीम की फॉर्म में आएगा उस स्टीम को हम जनरेटर के साथ कनेक्ट करके, टर्बाइन के साथ कनेक्ट करके इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं. ठीक है, क्योंकि ये हमें अर्थ से मिलती है इसलिए इसको हम बोलते हैं जियोथर्मल एनर्जी. ओके, इसके एडवांटेज क्या है हमें, एक तो ये इकोनॉमिकल है, रीन्यूएबल रिसोर्स ऑफ एनर्जी है, पोल्यूशन फ्री है. ठीक है, हमारी इन्वायरमेंट को क्लीन रखता है, इको फ्रेंडली है. ठीक है, और इसकी डिसएडवांटेज क्या है हमें कि हर जगह हम इसको अवेलेबल नहीं कर सकते, क्योंकि ये उसी जगह पे होगा जहाँ पे अर्थ के अंडर हॉट रॉक्स प्रेजेंट होगी. ठीक है, इसका अनदर डिसएडवांटेज क्या है कि इसको जो ड्रिलिंग करने के लिए जो हमने बोला है कि पाइप्स नीचे भेजते हैं तो बहुत डीप तक पाइप्स भेजनी पड़ती है, उसके लिए जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा लगती है. ठीक है, जिसके कारण इसका जो यूज है जियोथर्मल एनर्जी का वो थोड़ा कम किया जाता है एज कम्पेयर टू अनदर यूजेस. ओके, सो यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया ये वाला
एनर्जी फ्रॉम द सी एंड एनर्जी फ्रॉम द अर्थ. ओके ओके सो लास्ट वी हैव अवर लास्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी दैट इज अ न्यूक्लियर एनर्जी. सो द एनर्जी रिलीज ड्यूरिंग द न्यूक्लियर रिएक्शंस. न्यूक्लियर रिएक्शंस लाइक ड्यूरिंग द फ्यूजन फ्यूजन रिएक्शन दैट एनर्जी प्रोड्यूस्ड दैट इज कॉल्ड एज अ न्यूक्लियर. मतलब फ्रॉम द न्यूक्लियस ऑफ द एटम दैट इज एनर्जी इज कॉल्ड एज अ न्यूक्लियर एनर्जी. ओके इट इज ऑफ टू टाइप्स न्यूक्लियर फ्यूजन एंड न्यूक्लियर फ्यूजन. So first we have nuclear fission. So what is nuclear fission? In which heavy nucleus split into the smaller nucleus and large amount of energy is to be produced. So that process is called fission. Fission मतलब breakage. ब्रेकेज का मीनिंग जब एक हैवी न्यूक्लियस को ब्रेक हो जाए स्मॉलर न्यूक्लियस के अंदर तो उसको हम बोल देते हैं न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन. ओके जैसे हमारे पास एग्जांपल है यूरेनियम का. यूरेनियम जो इसके लिए न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन मोस्टली रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स में होते हैं है ना. तो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है जैसे हमारा यूरेनियम जो न्यूक्लियर रिएक्शंस में यूज़ किया जाता है ठीक है. सो यूरेनियम को जब हम ब्रेक करते हैं तो जब एक न्यूट्रॉन उसके साथ स्ट्राइक करेगा तो ये दो न्यूक्लियस में ब्रेक हो जाएगा एक बेरियम का एक और क्रिप्टॉन का. ओके प्लस लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी है जो उसके साथ रिलीज हो जाती है ठीक है. आपने इसमें टॉपिक में से डेफिनेशन और एक एग्जांपल दोनों की करनी है बस ठीक है. सो ये होगी हमारी न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन. सो द एनर्जी प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग दिस रिएक्शन इज यूज्ड फॉर जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी एट अ न्यूक्लियर पावर प्लांट. तो इसके लिए भी जैसे थर्मल पावर प्लांट थे यहाँ पे न्यूक्लियर पावर प्लांट होते हैं सेम प्रोसेस होती है जे एनर्जी को हम यूज करेंगे फर्दर इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए ठीक है. सो ये हो गया हमारा न्यूक्लियर फ्यूजन. नेक्स्ट है हमारे पास न्यूक्लियर फ्यूजन. फ्यूजन का मतलब क्या होगा जहाँ पे एक हैवी ब्रेक होके दो में ब्रेक हो रहा था यहाँ पे दो लाइट न्यूक्लियई कंबाइन करके एक हैवी न्यूक्लियई बना देते हैं ठीक है. तो उस प्रोसेस को हम बोल देते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन. द प्रोसेस इन विच टू न्यूक्लियई ऑफ लाइट वेट दे कंबाइन टू फॉर्म अ हैवी न्यूक्लियस दैट इज कॉल्ड एज अ न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन. ओके सो द कंडीशन नेसेसरी फॉर कैरिंग आउट दिस रिएक्शन आर द मिलियंस ऑफ द डिग्री ऑफ टेम्परेचर एंड मिलियंस ऑफ द पास्कल्स ऑफ द प्रेशर. लेकिन न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन को करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा टेम्परेचर और बहुत ज़्यादा प्रेशर की ज़रूरत होती है क्योंकि उस जहाँ पे उन्होंने न्यूक्लियस को कंबाइन करके एक हैवी न्यूक्लियस बनाना होता है. ओके सो इट इज़ जस्ट अपोजिट टू दैट ऑफ द न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन. So similarly, the new energy produced during this reaction has not been controlled so far. So the energy could not be used for generating the electricity. यहाँ पे जो एनर्जी जनरेट होगी वो बहुत कम होती है क्योंकि यहाँ पे सारी एनर्जी उनको कंबाइन करने में लग जाती है. सो जो एनर्जी रिलीज होती है वो बहुत कम होती है ठीक है. जिसमें हमने एग्जांपल लिया दो हाइड्रोजन के न्यूक्लियई हैं दोनों ने कंबाइन करके हीलियम न्यूक्लियई बना दिया और कुछ स्मॉल अमाउंट में एनर्जी रिलीज हुई. लेकिन जो एनर्जी जनरेट होती है वो बहुत कम होती है उसको हम इलेक्ट्रिसिटी के पर्पज़ के लिए यूज़ नहीं कर सकते. ओके सो न्यूक्लियर रिएक्शन विच अक्कर एट ए हाई टेम्परेचर दे आर कॉल्ड एज अ थर्मोन्यूक्लियर रिएक्शन ऑल्सो. इस करके हम इसको थर्मोन्यूक्लियर रिएक्शन भी बोल देते हैं. ओके सो नेक्स्ट इसी से हमारा रिलेटेड जो लास्ट टॉपिक है दैट इज़ अबाउट द हाइड्रोजन बॉम्ब. हाइड्रोजन बॉम्ब्स वगैरह जो वॉर वगैरह में यूज़ किए जाते हैं. तो हाइड्रोजन बॉम्ब होते क्या है? सो दीज आर दी कंसिस्ट ऑफ ए हैवी आइसोटोप ऑफ हाइड्रोजन दैट इज़ कॉल्ड एज द ड्यूटीरियम एंड प्रोटियम. हाइड्रोजन हमें थ्री आइसोटॉपिक फॉर्म में मिलता है प्रोटियम ड्यूटीरियम एंड ट्रीटियम. सो इसमें जो फर्स्ट प्रोटियम है वो तो वाटर बनाने के लिए यूज़ किया जाता है लेकिन जो ड्यूटीरियम और ट्रीटियम होते हैं उसको हम हाइड्रोजन बॉम्ब बनाने के लिए यूज़ करते हैं. ओके सो द एक्सप्लोजन ऑफ हाइड्रोजन बॉम्ब इज डन बाई यूजिंग ए एटम बॉम्ब लाइक यूरेनियम 235. सो जब हम इसका एक्सप्लोजन होगा तो बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट में हीट और एनर्जी प्रोड्यूस होती है ना. लेकिन यहाँ पे उन्होंने लिखा है कि हाइड्रोजन और सॉरी ड्यूटीरियम और ट्रीटियम के साथ एक और एलिमेंट यूज़ किया जाता है वो है लिथियम का. क्योंकि लिथियम भी क्या है बहुत ज़्यादा एक्सप्लोजन प्रोड्यूस करता है. क्योंकि लिथियम को जब हम ब्रेक करते हैं ना उसकी न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन होती है तो उसका जब एक न्यूट्रिएंट के साथ उसको स्ट्राइक करवाते हैं तो वो हमें दो ये देता है. एक तो ट्रीटियम हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल और एक हीलियम देता है. और जब हीलियम प्रोड्यूस होता है ना तब बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है. ओके सो द हाइड्रोजन बॉम्ब इज बेस्ड ऑन द थर्मोन्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन ऑफ हैवी हाइड्रोजन एटम दैट इज टू प्रोड्यूस दिस हीलियम एटम. ओके सो द हाइड्रोजन बॉम्ब इज एक्सप्लोडेड बाय यूजिंग एन एटम बॉम्ब. सो इट इज एक्चुअली एन अनकंट्रोल्ड रिएक्शन.
The source of energy of hydrogen bomb is same as that of the sun energy, and the only difference being that sun's energy spots the life of the earth, whereas energy of the hydrogen bomb destroy the life on the earth. ठीक है, मतलब ये सारी चीज़ें देखो सन के ऊपर डिपेंड है, लेकिन सन को हमने बोला है कि वो रिन्यूएबल रिसोर्स ऑफ एनर्जी है, लेकिन हाइड्रोजन बॉम्ब क्या है, ये हमारी लाइफ को डिस्ट्रॉय करने वाला एनर्जी है. ओके, सो ये हो गया हमारा अबाउट हाइड्रोजन बॉम्ब. नेक्स्ट है, इसके हमें कुछ एडवांटेज हैं और कुछ डिसएडवांटेज भी हैं. सो फर्स्ट, न्यूक्लियर एनर्जी के हमें एडवांटेजेस क्या हैं? इट प्रोड्यूस ए लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी, जैसे हमने न्यूक्लियर फ्यूजन में बोला है. ठीक है, अगर एक बार ये एनर्जी प्रोड्यूस हो जाए तो उसको हम 1 या 2 साल तक कंटिन्यू एज ए फ्यूल यूज़ कर सकते हो. ठीक है, इट डजेंट प्रोड्यूस एनी हार्मफुल गैसेस लाइक कार्बन मोनोऑक्साइड, वो प्रोड्यूस नहीं करता ये. ठीक है, सो ये होगी इसकी एडवांटेजेस, लेकिन इसकी एडवांटेजेस से ज़्यादा इसके डिसएडवांटेजेस हैं. फर्स्ट है, इससे जो वेस्ट प्रोड्यूस होता है न्यूक्लियर रिएक्टर्स में से, दैट इज़ अ वेरी हार्मफुल, क्योंकि बहुत ज़्यादा हार्मफुल, जैसे रेडियो यूरेनियम रेडियो एक्टिव मटेरियल यूज़ होता है तो वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, उसका जो वेस्ट मटेरियल है तो वो तो उससे भी हार्मफुल होता है. ठीक है, क्योंकि अगर वो ऐसे ही पड़ा रहे तो वो बहुत हार्मफुल गैसेस प्रोड्यूस करेगा, उस गैसेस का प्लांट एनिमल ह्यूमन बींग सब के ऊपर बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा. ठीक है, नेक्स्ट है, अगर इसकी लीकेज हो जाए, लीकेज होने की वजह से रेडियो एक्टिव मटेरियल तब भी हमारे लिए बहुत सारी डिसीजेज कॉज कर सकते हैं, जैसे कैंसर वगैरह, उससे भी जैसे डिसीजें हमारे प्लांट एनिमल सबको हार्म करेगा. ठीक है, और लास्ट में ना, इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा हाई होती है और ये लिमिटेड अमाउंट में प्रेजेंट है. ठीक है, इसका हम रीन्यू यूज़ नहीं कर सकते, बार बार इसका यूज़ नहीं कर सकते, इसका लिमिटेड, क्योंकि अमाउंट में प्रेजेंट है, लिमिटेड ही इसका यूज़ है. ओके, सो यहाँ पे हमारे जो नॉन कन्वेंशनल रिसोर्सेज ऑफ एनर्जी हैं वो भी कम्प्लीट हो गए, और यहाँ पे आपका जो चैप्टर है वो भी कम्प्लीट हो गया अबाउट द सोर्सेज ऑफ द एनर्जी. ओके, आई होप यू वुड ऑल लाइक माई वीडियो, सो प्लीज़ लाइक माई वीडियो एंड रिव्यू माई ऑल वीडियोज ऑफ दिस चैप्टर वेरी केयरफुली एंड लिसन वेरी केयरफुली ऑल द वीडियोज. थैंक यू.